दोस्तों स्वागत है मेरे YouTube चैनल विश्वकर्मा टॉप सेंटर में। मैं हूं जयप्रकाश। दोस्तों आज हमारे पास जो है बाइक सुपर स्प्लेंडर है, इसका सलेंसर पाइप गला हुआ है। इसकी पहले तो मैं इसकी आवाज़ सुनाता हूं आपको, और इस सलेंसर पाइप को हम कम खर्चे में कैसे चेंज करें। इससे ये बैंड पाइप है। अब इसका बैंड पाइप लगाऊंगा ओनली 10 मिनट में। और दोस्तों ये कोई वीडियो अगर मैकेनिक भाई देख रहा हो तो सलेंसर पाइप अपनी वर्कशॉप पर लगा सकते हो। अगर आपके पास वेल्डिंग वाला वर्कशॉप के आसपास है तो कोई दिक्कत है नहीं। अगर आपकी वर्कशॉप से दूर है तो आप सलेंसर बैंड पाइप कैसे लगाएं वो मैं बताऊंगा आपको ओनली 10 मिनट में। ठीक है दोस्तों, तो चलो पहले मैं इसकी आवाज़ सुनाता हूँ फिर दिखाता हूँ आपको। तो फ्रेंड्स इसकी आवाज़ सुन गई हो आपको, इसमें कैसी आवाज़ आ रही है सलेंसर की। तो इसका सलेंसर पाइप कैसे चेंज करते हैं मैं पूरी इस वीडियो में पूरी डिटेल दूंगा। दोस्तों कुछ इक्विपमेंट की जरूरत पड़ेगी सलेंसर पाइप लगाने के लिए, जैसे कि वेल्डिंग सेट है मेरे पास। ये छोटा वेल्डिंग सेट है, ये 3 से 3.5 हज़ार रुपये का आता है। एक हैंड ग्राइंडर ये 500-600 रुपये आता है दोस्तों। अब ये सलेंसर पाइप लगाएंगे गाड़ी का, देखते बताता हूँ आपको कैसे लगाना है। दोस्तों ये सलेंसर पाइप है, बैंड पाइप। सबसे पहले हमने इसको ऐसे नाप लेना है। अरे यहाँ से ये ज्वाइंट है, यहाँ से काटना है। दोस्तों ग्राइंडर करते वक्त जो ग्राइंडर से कटिंग करना है उस टाइम एक चीज़ का ध्यान दें, हमने अपने आँखों पे चश्मा जरूर लगाना है। नहीं इसका कण घुस गया तो हमारी आँखों में दिक्कत आ जाएगी। सेफ्टी फर्स्ट है फ्रेंड्स। पहले ये कट गया है, अब ये बैंड पाइप लगाएंगे इसके पे। सबसे पहले हम साइलेंसर जो पीछे का ये हिस्सा है अब ये गाड़ी में फिट करेंगे और इसमें साइज़ नाप के तब वेल्डिंग करेंगे। दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं ये मैंने इतना यहाँ से काट के अभी गाड़ी पे फिट कर लिया है। अब गाड़ी पे फिट करने के बाद जो इसका बैंड पाइप है, ये बैंड पाइप है, इसमें यहाँ लगाएंगे। और यहाँ से जितना बड़ा है साइज़ है, पहले साइज़ नापना हमने। अब ये थोड़ा बड़ा है, ये हम लड़का काटेंगे, इसको हल्का काटना पड़ेगा। अब ये ठीक है दोस्तों मैंने ये साइज़ बना लिया। अब इसका अब ये इस पर पहले फिट कर लेंगे। ये यहाँ पे ये आगे 2 बोल्ट लगते हैं 12 नंबर के, ये लगा के अब यहाँ साइज़ मिलाकर हम यहाँ से वेल्डिंग का पहले जो जॉइंट है, इस जॉइंट पे वेल्डिंग का टक्का मारेंगे। फ्रेंड्स जैसा कि देख रहे हैं आप, इसका मुँह आपस में मिला लिया है। अब इस मुँह को हमने वेल्डिंग करना है। पहले इस पर कच्चा वेल्डिंग करेंगे, वेल्डिंग करने के बाद इसको नीचे उतार के फिर पक्की वेल्डिंग करेंगे। फ्रेंड्स ये मैंने फिट कर दिया था सलेंसर पाइप, इसमें आगे यहाँ वाशर लगा के यहाँ से बोल्ट सबसे ज़रूरी है, यहाँ पे बोल्ट जरूर टाइट कर लेने हैं। नहीं तो यहाँ से टेढ़ा हो गया तो ये आवाज़ हमारी जो अगर मैचिंग नहीं होगी तो हमारी आवाज़ दोबारा फट जाएगी इसकी। ये दोस्तों हमने कच्ची वेल्डिंग कर दी है। अब आधे हुए, अब आगे से खुलवाऊँगा और सलेंसर को बाहर निकलवा कर इसकी परमानेंट वेल्डिंग करूँगा दोस्तों। तो दोस्तों ये पक्का कर दिया है। अब लगा के इसकी आवाज़ सुनाऊंगा मैं आपको। तो दोस्तों गाड़ी की आवाज़ सुन रही हुई है आपको, ये बिल्कुल ओके हो गई है। सो फ्रेंड्स गाड़ी हो गई तैयार। सलेंसर पाइप जो लगना था जिसमें सुपर स्प्लेंडर, अब इसमें सुपर स्प्लेंडर ग्लैमर मैं अपने पास अपनी वर्कशॉप पे सारी गाड़ी को जो सलेंसर पाइप है, छोटा मोटा जितना वेल्डिंग का काम है खुद करता हूँ। तो अगर दोस्तों आपकी वर्कशॉप है, कोई मैकेनिक भाई ये वीडियो दिख रहा हो तो ये जो हमारा ये वेल्डिंग सेट है ये परचेज करके हम इससे कम से कम 6 से 7 हज़ार रुपये मैं जो मंथ के कमाता हूँ 7 से 8 हज़ार कभी 10 हज़ार भी हो जाते हैं। तो वर्कशॉप पे जो अर्निंग के जो होते हैं सोर्स वे बढ़ाओ। अगर आपकी अपनी वर्कशॉप पे ऐसे करोगे, एक तो हमारा जो टाइम वेस्ट है वो नहीं हो पाता। हम वेल्डिंग वाले कि अगर आपके नियर बाई वेल्डिंग दुकान है तो कोई दिक्कत है ही नहीं। अगर आपकी वर्कशॉप या जो दुकान है वेल्डिंग वाली दुकान दूर है तो आप एक छोटा वेल्डिंग सेट लाओ और ख़ुद इस पे जो हमारी सिलेंसर पाइप है, अगर वेल्डिंग सेट आने के बाद छोटा मोटा जो काम जितना वर्कशॉप का है
अपनी वर्कशॉप पे करोगे तो उसमें अर्निंग जो 8 से 10 हज़ार हो ही जाती है। और वेल्डिंग से रिलेटेड इसमें अभी हमारे पास जो स्प्लेंडर है या ग्लैमर है, उसकी चेसी के पाइप हैं, साइड स्टैंड के वहाँ से चेसी ख़राब हो जाती है, अगर वो कभी मेरे पास आती है वो भी मैं खुद लगाता हूँ। उसकी भी एक स्पेशल वीडियो बनाऊँगा, मैं आपको दिखाऊँगा कैसे करते हैं। इसमें हम सर जो सलेंसर के पाइप की बात करूँ तो इसकी हम एक्टिवा की है, प्लेजर, स्कूटी जितनी भी सलेंसर पाइप है, जैसे जुपिटर है, उसके सलेंसर पाइप बहुत ज़्यादा ख़राब होता है, तो उसका सलेंसर पाइप भी मैं यहीं लगाता हूँ। वेल्डिंग की दुकान है मेरी यहाँ से 2 से 3 किलोमीटर है, इसलिए मैं कोशिश करता हूँ मेरी वर्कशॉप पे ज़्यादातर सारा काम मैं खुद ही करता हूँ। ये मेरी वर्कशॉप पे खरादे का काम 50% खरादे का काम मैं खुद ही करता हूँ, जिसमें क्रैंक शाफ्ट है, वॉल गाइड और बोरिंग के लिए भेजता हूँ। नहीं तो तकरीबन मेरी वर्कशॉप पे सारा काम मैं खुद ही अपनी वर्कशॉप पे करता हूँ।